बा सो अड्डी को सबसे डिफिकल्ट इसको बिल्डअप करने में पालने में आपको या आपको था पढ़ा को या तो बेचारी अच्छा अच्छा हाँ आप चुपचाप रहे शी वाज अ रेबल साइलेंट किलर शी वाज मोर ऑफ अ रेबल जैसे मेरे बाबा को मुझे पालने बहुत परेशान है अच्छा बहुत ज़्यादा स्टॉप कर देना क्यों ऐसे बोलते अलीफ क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा ये स्टबन था बहुत रेबल बहुत ज़्यादा आई जस्ट डिडंट वांट टू बी कंट्रोल्ड Hi, good evening. Hi. You know, your trailer, of course, looks extremely intriguing. And Thank also, you. This is the kind of film that... If you stand in the center, yeah. then we can... Sure, ma'am. You're really seasoned. yeah. 10 minutes, it will be done. Ma'am, this is the kind of film that's working at the box office currently more than big star-driven vehicles. You know, so especially in a time like this for the film to come out, do you think it's fortuitous right now? Like it's fortunate right now for the film box office wise to come out at a time when small plot driven films are working at the box office? There is no time which is fortunate for any genre and there is no time which is unfortunate. It's always about the story. It was always like that. You know, sadly, we always, you know, mistake it as the trend. Sadly, we always try to follow the, you know, so-called successful genre that we witnessed, you know, a few films before. And we really take it as a trend. Actually, it's never like that. It's always about the uniqueness of the story. It's always about how well the film is directed and how well the film has shaped up. I strongly believe in that. If you see, you know, in this year, all the films which have done well are completely different from each other in terms of genre. See, it's never one kind of film which has been doing well. And we are very, very, you know, confident that we really made the film be a part of a, you know, fantastic film. Now it's up to the audience to decide whether they really agree with it or they don't agree with it. And both of you being exemplary actors, was it easy to play off each other's energies this time around? I think for me it was a huge advantage to be working with him because like you said, it's always an exchange between two co-actors and it's not always that you get that from the other person. And here I got more than I was giving, I think. So for me it worked out beautifully well because it's synergy and it's really like you said feeding off each other and just you know organically building something that finally becomes watchable or you know becomes a great experience for you. So if you can also comment on that about working with two actors of such great prowess. Yeah, I have to add one more to these two, that is we also have Anu Kapoor in the film and thankfully three of them are really great admirers of each other's work. Their camaraderie you can actually see it on screen because I mean complimentary was the absolute right word you used and I could see it. I was very privileged to see the script that I had written getting to a different level. That give and take that was happening between these three actors was exceptional. It was completely devoid of any kind of competition. It was so complimentary that everybody was trying to enhance the other person's performance and that you can very easily see in the film. So my first day of shooting was all three of them being in one frame. Manoji, pehli baar aap is film ke producer bhi hain aur actor ko maan lijiye aap main it was a difficult thing. I wouldn't say that, you know, it was a cakewalk because this is a job that I've never done before. This is a job which was completely unfamiliar to me. But yes, there were many pressures which were taken off by the other very capable people. Say by line producers or the executive producer, but at the end of the day, you know,
taking the final call was always in my hand. It was always, you know, the that kind of control and power was always given to me. And taking the right call, taking the right decision was difficult, because, you know, you are doing one of the lead roles of the film, and you are thinking about the characters and the lines that you are going to do next day. Or the when you are doing it, at that point of time, suddenly the executive producer, you know, he calls you down and starts telling you about the problems that he's facing, and he doesn't know which way to go. In that kind of a circumstances, when your mind is completely stuck in playing the role, and you have to take a fantastic decision for the entire production, yes, it was a difficult task. But somehow, you know, with difficulty one learns a great deal. I'm happy that the experience was fulfilling, you know, not only as an actor but also as a part producer. It was fantastic. At the end of the day, it was only possible because, you know, the people like Tapuji and Mughal Abhyankar and Anu Kapoor, all of these people were very, very considerate and very cooperative, and actually at times they were taking up the responsibility. चेंज तो ये है कि जितने ये शर्मीले पहले थे और जितना एम्बेरस हो जाते थे मेरे फ्लर्ट करने से और इरिटेट करने से, अब उतना नहीं होते हैं. अब इनको आदत हो गई है मेरी. हाँ, अभी एकदम खुल गए हैं. और ये चेंज था कि ये प्रोड्यूसर भी थे इस फिल्म में, और जैसा इन्होंने कहा कि मुश्किल था, चैलेंजिंग थी इनकी जर्नी. मैं ये ऐड करना चाहती हूँ कि मुश्किल इसीलिए होता है क्योंकि मनोज जी अपने काम को बड़ा सीरियसली लेते हैं, और चाहे वो एक्टर का रोल अदा कर रहे हो या प्रोड्यूसर का, बिकॉज़ वो इतनी सिंसियरली उसको करना चाहते हैं और क्योंकि अच्छा करना चाहते हैं. एज अ प्रोड्यूसर ऑल्सो ही वॉन्ट्स टू डू द बेस्ट. That is why it matters to him, and that is why it also, you know, he is able to do it so beautifully well. वो एक बहुत बड़ा change था कि मैंने उनका वो aspect भी देखा. और मैं तो चाहूँगी कि मनोज जी जैसे producer सिर्फ मुझे मिले, क्योंकि बाकी लोग deserve नहीं करते. ये बड़ा स्पॉइल करते हैं अपने एक्टर्स को और सारे यूनिट को. ओके, जैसे कि रिसेंटली हमने आपको गोलमाल में देखा है, एक अलग तरीके का कैरेक्टर था, एक फनी कैरेक्टर था जी. इस बार आपको एक अलग तरीके का कैरेक्टर में देखने हैं, तो कितना चैलेंजिंग था ये कैरेक्टर आपके लिए? चैलेंजिंग तो था क्योंकि उसकी अनप्रेडिक्टेबिलिटी है, और एक्चुअली काफी सोचने पर मजबूर करता था. हमेशा मैं मनोज जी और मुकुल को पूछती थी, ये ठीक हो रहा है ना, ये जैसे हम चाहते हैं हो रहा है ना. और क्योंकि मनोज जी का भी जो कैरेक्टर है वो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड और आसान नहीं है. आई थिंक मेरे कैरेक्टर से 10 times ज़्यादा शेड मनोज जी के कैरेक्टर में. तो हर सीन में वो एक सिंक रहना और ग्रो करना उन कैरेक्टर्स के साथ थोड़ा मुश्किल तो था, यू नो, बिकॉज इट्स अ ट्रिकी फिल्म at the end of the day. So but let's see. Tapu, I have a question for you. This is outside the film, but you have please I request everybody not to ask me or anybody any questions that are not related to the film. It's a humble request. Please. Fantastic. Thank you. Okay, Manoj ji, abhi shuruaat hai. Matlab acha Manoj ji, same sawal. तबू जी के बारे में मैं बोलता चला जाऊंगा. इनके फैमिली आई थी तो इन्होंने क्या किया था, ठीक है, वो भी पूछ लेंगे. एक कुछ कहना चाहते हैं तबू जी के बारे में? मैं क्या बोलूं, आप सब जानते हैं कि तबू जी कितनी महान अदाकार हैं. आप मुकुल जी के बारे में बोलो. जिस तरह का काम करती हैं ये, और जिस तरह के इंसान है, देखिए एक जो पूरा वैल्यू है उसका क्रेडिट मैं इनको नहीं देता हूँ, इनकी माँ को देता हूँ, जिन्होंने इनको एक तरीके की तहजीब और जिस तरह से उन्होंने ग्राउंडेड रखा है कि कभी भी जो है
तबू जी ने हर तरीके की फिल्मों में काम किया है, हर तरीके की फिल्मों में और जॉनर में सक्सेस पाई है, पहचान पाई है, नाम कमाया है, लेकिन आज भी उसी तरीके से ग्राउंडेड हैं, उसी तरीके से एक आम लड़की की तरह से रहती हैं। तो मेरे ख्याल से ये इनका बड़ापन तो है, लेकिन इनकी अम्मी का जो है बहुत बड़ा योगदान है। थैंक यू मनोज जी। और आप भी तो ऐसे हैं। माई बाबूजी और आपके बाबूजी बाबूजी तब्बू जी ने भी आपसे एक सवाल पीछा पूछा था कि आपकी फैमिली आई थी मॉरिशस में, जी। तो आप कुछ पूछना चाह रहे थे आपने। मेरी बेटी जो थी, मैं बता रहा हूँ, मेरी बेटी, वो एक ऐसा रिजॉर्ट था जिसमें ज्यादा फ्रेंच रहते आकर के रहते हैं और उसका नाम भी फ्रेंच है। और मेरी बेटी उस समय इतना एक्साइटमेंट में बहुत चीखती है, जब वो उस समय चीखती बहुत ज़्यादा थी, और जितने फ्रेंच टूरिस्ट थे उनको आदत नहीं है किसी के इतने चीखने की। मेरी बच्ची को, मैंने अपनी बच्ची को देख के ये हमेशा कहता था कि ये बेलवा गांव की बेटी है। तो समझिए, वो फ्रेंच टूरिस्ट परेशान हो गए थे कुछ बार, तो उन्होंने कंप्लेन भी किया था रिसेप्शन पर जाकर कि एक बच्ची है जो बहुत चीखती है, मेरे ख्याल से उसके माँ बाप उसको बहुत बुरे से ट्रीट कर रहे हैं। Really? तो हमारी मेरी बेटी जो है हमें बदनाम करके उसने छोड़ा हुआ था, क्योंकि अगर उसको, तो हमने जो है किसी से पूछा कि हम क्या करें, ये इतनी इस तरह से है, इतनी ज़िद्दी है, ये कंट्रोल में नहीं आती है, कैसे करें। तो उस आदमी ने बहुत अच्छा जवाब दिया, आपको क्या लगा था कि आपका बच्चा सत विवेकानंद पैदा होगा। आपके बाबूजी से बात कर ली होगी उसने। तो इतनी बदमाश है वो, तो उसके साथ में समय बिताना अच्छा लगा उस तरह की जगह पर। ओके मनोज जी, क्योंकि अब आप प्रोड्यूसर भी बन गए, तो ऐसा कुछ कि फिल्म जो है इतना बजट होना चाहिए जिससे हम कुछ पैसों से और बड़ी फिल्में बनाएंगे, ऐसा कुछ दिमाग में आया आपके? देखिए, फिल्म बड़ी और छोटी जो है ना, अपने बजट के हिसाब से होती है, और अपने बजट जो है डिसाइड होता है कॉन्टेंट से, जिस तरह की फिल्म आप बना रहे हो। जाहिर सी बात है, आप बागी 2 जो है मिसिंग के बजट में नहीं बना सकते, लेकिन जब मिसिंग बनाने की बारी आएगी तो अननेसेसरी आप बागी 2 का जो है बजट नहीं डालेंगे, क्योंकि उसकी ज़रूरत नहीं है। तो हर फिल्म, हर विषय एक खास बजट लेकर के आती है, और वो उस बजट के साथ हम सब लोग उस बजट के साथ में जस्टिस करते हैं, उसके साथ हम जितना जुड़ सकते हैं जुड़ते हैं। हाँ, कब ऐसा भी नहीं जुड़ते हैं कि कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए, कोशिश करते हैं कि जो डायरेक्टर्स की रिक्वायरमेंट हो पूरी हो, सब लोग कंफर्टेबल रहें और एक जर्नी अच्छी हो। बड़े छुपे रस्तों में फिल्म में आप देखेंगे तो पता पड़ेगा। देखिए, बागी 2 का जो रिस्पॉन्स है उसका पूरी क्रेडिट मैं टाइगर को और अहमद खान को देता हूँ, क्योंकि अहमद के कारण, दोस्त है मेरा, उसने कहा कि मेरे कारण ये फिल्म करो, मैंने किया। लेकिन टाइगर को जो मेहनत देखता था मैं शॉट के बीच में भी, जिस तरीके से वो अपने बॉडी पे, अपने स्किल पे, अपने जो टेक्निक है इस पर काम करते हैं टाइगर, तो मैं कहूँगा कि मैं बहुत खुश हूँ इन दोनों के लिए, साजिद के लिए, कि ये फिल्म बहुत बड़ी सक्सेसफुल है। ओके सर, जैसे कि हमने देखा कि हर बार हम आपको एक अलग अलग किरदार में देखते हैं, चाहे वो बागी 2 हो, चाहे वो अलीगढ़ हो या वीर ज़ारा हो, ऐसा कौन सा कैरेक्टर है जो आपके दिल के सबसे ज़्यादा करीब हो? बहुत सारे हैं, लेकिन चूंकि मैं इसका प्रमोशन कर रहा हूँ इसलिए नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन मिसिंग जो है मेरे लिए, इसको पुल ऑफ करना जो है, मैं आपको सच में बता रहा हूँ, ईमानदारी से कह रहा हूँ, मैं मुकुल से भी बातचीत मेरी हुई थी, सुदीप चैटर्जी जो हमारे कैमरामैन थे उनसे भी बात हो रही थी फिल्म की शूटिंग के दौरान, कि क्या ये जो कर रहा हूँ ये सही बैठेगा कि नहीं बैठेगा। कई बार आपको लगता है कि आप सही कर रहे हो, लेकिन उसका जो अंत होता है उसका अंदाज़ा नहीं होता है। आप बहुत ही अजीब कुछ अच्छा कैरेक्टर है मनोज जी, बहुत अजीब। ये दोनों के लिए, दोनों जैसे हैं उसके बिल्कुल विपरीत कैरेक्टर्स हैं एक्चुअली। मतलब तब्बू जी को भी अगर आप एक्चुअली कहे कि कौन सा किरदार पसंद, तो उन्हें बहुत हंसना खिलखिलाना एक्चुअली पसंद है, वो सेंसिटिव अदाकारा के तौर पे जानी जाती है, बट शी इज़ मोर मेड आई थिंक बिकॉज शी इज़ अ फिनोमिनल मिमिक, वो कमाल की 10 लोगों की नकल भी उतार सकती है। आई एम सॉरी, ये मैं सिंसियरली कहूँगा, कमाल की, कमाल की, आई मीन उसमें कोई दो राय नहीं होगी।
और मनु जी के बारे में क्विकली बताना चाहूँगा, एक एक्टर को और खास करके लीड एक्टर को प्रोड्यूसर बनना, ये ऑलमोस्ट शिव धनुष उठाने इतना कठिन काम है, क्योंकि एज अ डायरेक्टर आई कैन बिकम अ प्रोड्यूसर, मैं डायरेक्ट करते हुए मैं मेरी भड़ास कहीं और निकाल सकता हूँ, भले एक्ट्रेस पर भी निकाल सकता हूँ, वो बेचारे वो भड़ास कहीं निकाल नहीं सकते क्योंकि सीधा उनके काम पर असर पड़ जाता है। तो इसीलिए जो मनोज जी ने ये फिल्म में प्रूव किया है, हैट्स ऑफ टू हिम, एंड आई थिंक ही शुड ट्राई इट वंस अगेन, अपने हिसाब से करें लेकिन वो करें, ये मेरी उनको शुभकामनाएं। Happy films, commercial films, you know, you've said, you know, I'm so tired of being slotted as, you know, an art house actor. No, I never said I'm tired of being slotted. I've never been slotted, actually. Yeah, sorry. Yeah, there are phases where you want to break from this and that, so you want to change. Yeah, and, you know, you had the very successful Goldman role, like you said. So, you know, doing a film like this again, it must have been the script that was the biggest USP, or was it Manoj as the producer, or was it the director, what really attracted you? The script and Manoj ji, that I was going to get to work with him after so long, and we were trying to do something together, and we came close to working in Heather, but date issues, and we couldn't do it. And immediately after that, then we got the chance to do this, and I was too happy and too excited because I know I have such a great comfort with him. And he's so unconditionally there for me that I know that I'll be spoiled and indulged and all that. So, वो सोच के मुझे बड़ा मज़ा है कि काम भी बहुत अच्छा होगा. Of course, there's so much to learn and so much to grow when you work with him. So, for me, it was like a bonus. Thank you. Treat for us in the theaters as well. Thank you. Please watch the film. Thank you. Please watch the film. Thank you so much. Thank you. Allah. यार फोटो मत ले।